औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में एक नई चीज़ लेकर हाज़िर हुए हैं। अगर आपको ये प्रोग्राम पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट में इसका रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा, ताकि हम इसी तरह के और प्रोग्राम भी आपके लिए कर सकें। दोस्तों, बीमारी और सेहत सब अल्लाह ही की तरफ से होती है। अल्लाह ताला ने उसका इलाज हर किस्म की फल और सब्ज़ी और मुख्तलिफ़ अशिया में भी रखा है। दोस्तों, आजकल जामुन जो है वो बहुत ज़्यादा सस्ता और आसानी से हासिल होने वाला फल है, और बाज़ारों में जामुन भी आजकल खूब नज़र आ रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको जामुन के फ़वाइद बताएंगे कि इस छोटे से फल में कुदरत ने कितने बड़े फ़ायदे रखे हैं, और ये जामुन अल्लाह ताला की तरफ से कितना बड़ा तोहफ़ा इंसानियत है। इस फल की आमद मौसम बरसात में होती है, और इसी मौसम में इसका इख्तिताम भी हो जाता है। ये फल शुमाली पाकिस्तान से लेकर जनूबी हिंद तक आम पाया जाता है। दोस्तों, अतबा के नज़दीक जामुन का मिजाज दूसरे दर्जे में सर्द व खुश्क है। अल्लाह ताला ने हज़रत इंसान के लिए फल सब्जियों की सूरत में जो नेमतें अता फ़रमाई हैं, उनकी एक बड़ी खूबी ये है कि ये अपने मौसमी तकाज़ों के आइनादार होते हैं। जामुन की बतौर फल ग़िज़ा बख्शी अपनी जगह, मगर यह मुतअद्दिद अवारिज़ात में तदबीर का भी काम देता है। इस तरह जामुन को उन फलों में शुमार कर सकते हैं जो ग़िज़ाई और दवाई फ़वाइद से माला माल हैं। जामुन के अक़साम, जामुन छोटा भी होता है जिसे देसी जामुन कहते हैं, और बड़ा भी जो फलंदा कहलाता है, जबकि जामुन की एक तीसरी किस्म भी होती है जिसका गूदा बहुत कम होता है। दोस्तों, जामुन के जो कीमती तिब्बी फ़वाइद हैं वो ये हैं। जामुन के बेशुमार तिब्बी फ़वाइद में से ये फ़वाइद के ये अमराज़ के इलाज में फ़ायदेमंद साबित हुए हैं। जामुन ज़ियाबतीस के लिए इंतहाई मुफीद है। ये ज़ियाबतीस को कंट्रोल करता है। ये ज़ियाबतीस टाइप 1 की बजाय ज़ियाबतीस टाइप 2 में ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हुआ है। लेकिन इस मर्ज़ की दीगर मुरव्वजात के बजाय सिर्फ जामुन ही के इस्तेमाल पर इन्हिसार करना किसी तौर पर मुनासिब नहीं है। इसीलिए शुगर के मरीज़ अगर कभी कभार आम खा लें तो उसके बाद जामुन खाने से शुगर लेवल एतदाल पर रखा जा सकता है। नीज़ इससे आम की हिद्दत भी मोतदिल हो जाती है। दोस्तों, मौसम बरसात में इसहाल, गैस्ट्रो और दीगर पेट के अमराज जो आम हो जाते हैं, इसके लिए जामुन का सिरका फ़ायदेमंद है, जो सदियों से मुस्तअमल है। लू लगने की सूरत में भी जामुन खाने से लू के असरात का ख़ात्मा हो जाता है। फोड़ों फुंसियों से महफूज रखने के लिए जामुन नहायत मुफीद है। चेहरे की शादाबी, दाग धब्बे दूर करने के लिए जामुन का बैरूनी इस्तेमाल भी किया जा सकता है। इस मकसद के लिए जामुन की गुठलियों का पेस्ट पानी में रगड़कर पेस्ट बना लें और चेहरे पर इसका लेप करें, जो जामुन जिस्म को तक़वियत भी देता है। जामुन पेशाब की जलन में भी मुफीद है, और अगर मुंह पक जाए तो जामुन के नरम पत्ते 1 पाव लेकर 1 किलो पानी में जोश दें। बाद अज़ां छानकर कुल्लियाँ करने से भी फ़ायदा होता है। जामुन का खाना आवाज़ को दुरुस्त और गले को साफ़ करता है। रात को सोते वक्त मुँह से पानी बहने की शिकायत यानी बादी की कैफियत को दूर करता है। जामुन तेज़ाबियत मैदा का ख़ात्मा करता है। मैदे और आंतों की कमज़ोरी को दूर करने के लिए 1 पाव जामुन के सिरके में 3 पाव चीनी मिलाकर स्कंजीबिन बनाएं और सुबह शाम उसका इस्तेमाल करें। जामुन के इस्तेमाल से खून का गाढ़ापन और बढ़ती हुई मौसम तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। इसी सबब यह खून के सरतान के लिए भी फ़ायदेमंद करार दिया गया है। अपने सरो खुश्क मिजाज के सबब जिस्म की फालतू रतूबात को जज़्ब करता है। जिगर और तिल्ली के वरम में अच्छे असरात ज़ाहिर करता है। जामुन में फुलाद की मौजूदगी की वजह से खून के ज़र्रात में सुर्ख तादाद बढ़ जाती है। दोस्तों, हयातीन जीम का जामुन कुदरती ख़जाना है, इसलिए जिन लोगों को विटामिन सी की कमी के नतीजे में मसूड़ों से खून आता है, जामुन के इस्तेमाल के साथ साथ उसके पत्तों से भी इस्तेफ़ादा करें, क्योंकि जामुन के पत्ते और दरख्त भी काम आते हैं। मसूड़ों से खून आने की सूरत में जामुन के पत्तों को पानी में जोश देकर थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करना मुफीद है। दोस्तों, जामुन के चंद तिब्बी इस्तेमालात भी हैं। मजबूत दांत और मसूड़े, जामुन की लकड़ी का कोयला पीस कर नमक और सिया मिर्च मिलाकर जामुन मंजन की तरह इस्तेमाल करने से दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं। मुंह के छालों में बगैर नमक जामुन का इस्तेमाल मुफीद है। और खांसी में जामुन के दरख्त का छिलका 2 तोला आधे किलो पानी में जोश देकर जब वो पानी 1 पाव रह जाए तो
बाकी पानी में 4 रत्ती नमक मिलाकर सुबह शाम पीने से दमा और खांसी में फ़ायदा होता है। दोस्तों, तिल्ली का वरम जामुन का सिरका खाने से, वरम पर लगाने से तिल्ली के वरम में फ़ायदा होता है। जामुन खाने का सही तरीक़ा ये है, जामुन खाने का सही तरीक़ा नमक और सियाह मिर्च पीस कर उसके साथ खाए जाए। एहतियाती तदाबीर, जिस तरह हर शे में एतदाल ही मुनासिब राह अमल है, इस तरह जामुन भी हद एतदाल में इस्तेमाल करें। इसका ज़्यादा इस्तेमाल कब्ज़ करता है। हमेशा खाना खाने के बाद खाएं, खाली पेट खाने से दर्द पैदा कर देता है। दोस्तों, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि आपको पसंद आया है तो प्लीज़ आप इसको शेयर करें और मुझे अपने कीमती राय से ज़रूर नवाजें।